अस्सलामु अलैकुम। चलिए आज एक मज़ेदार वीडियो या मज़ेदार चुटकुला सुनते हैं। चुटकुला इस प्रकार है। एक भाई नमाज पढ़ने गया। उसने देखा कि उसके पास वाला व्यक्ति बार बार जम्हाई ले रहा है। उसने पूछा, भाई तुम इतनी जम्हाई क्यों ले रहे हो? भाई ने जवाब दिया, अरे मैं इमाम की नमाज नहीं चूकना चाहता। जब वह कहते हैं अल्लाहू अकबर तो मैं तुरंत कहता हूँ, अरे अल्लाहू अकबर। भाइयों और बहनों, अगर इससे आपके चेहरे पर थोड़ी भी मुस्कान आई हो तो लाइक और कमेंट करना न भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ख़ासकर अगर आप और इस्लामिक वीडियो चुटकुले सुनना चाहते हैं।